गुड मॉर्निंग बच्चों। टुडे 26 में और हमारा आज का जो पाठ है वो है चिड़िया आई। कल बच्चों हमने ये लेसन पढ़ा था ना हमने, तो आप सभी ने अच्छे से पढ़ा होगा। गुड। तो आज हम पाठ चिड़िया आई के प्रश्न उत्तर करेंगे। ओके बच्चों, तो हमारा पहला प्रश्न है च को छोटी ई, ड़ को छोटी ई, य को आया चिड़िया, आधा क य को आया क्या, ल को ला, बड़ी ई लाई, चिड़िया क्या लाई। तो बच्चों बताओ आप, चिड़िया क्या लाई थी? हमने पाठ पढ़ा था चिड़िया किशमिश और बादाम लाई। च को छोटी ईची, ड़ को छोटी ईड़ी, य को आया चिड़िया, क को छोटी ई की श किश, म को छोटी ई मी श मिश किशमिश, अ को बड़ा और, ब को आ, द को आ म बादाम, ल को आ, बड़ी ई लाई, चिड़िया किशमिश और बादाम लाई। ओके बच्चों, और हमारा दूसरा प्रश्न है म को छोटी ई मी, ल कर मिलकर, आधा क य को आया क्या, ब न को आ, य को आ बनाया, मिलकर क्या बनाया। क्या बनाया था बच्चों हम सभी ने मिलकर हलवा बनाया। तो कैसे पढ़ेंगे? म को छोटी ई मी, ल कर मिलकर, ह ल व को आवा हलवा, ब न को आ, य को आ बनाया, मिलकर हलवा बनाया। तो बच्चों ये दोनों प्रश्न आपने अपनी फेयर नोटबुक पर लिखने भी हैं, मात्रा के साथ बोल कर, और साथ में आपको याद भी करने हैं। ओके बच्चों।